आप कुछ ट्राई करेंगे? अभी तो व्लॉग बनाऊँ, बाद में देखेंगे। तो कितने क्या प्राइस है इसके? एक मैम ये ब्राउनी जा रहे हैं जिसमें 1 बाइट ब्राउनी है 12 ना, तो ये हम 300 दे रहे हैं क्योंकि ये हमने स्पेशली किड्स के लिए डिज़ाइन किए हैं। 300। सेकंड ये अभी हमें डेजर्ट इंट्रोड्यूस किए, ये ओरियो चीज़ संडे है, ये 200 पॉकेट फ्रेंडली रखें ताकि सब इजीली अफोर्ड कर सकें। और थर्ड वन ये हमारे पास है ना चॉकलेट ब्राउनी ये भी 200। आवाज़ बहुत स्लो आएगी आपकी इसमें। हाँ मेन हमारा जो है वो हमारा ये तो प्लेटर ही बनाया हुआ है आपने। ये असल में हमने 3 फ्लेवर है, ये चॉकलेट है, ये चोको वॉलनट है और ये पीनट कैरेमल है। ओके, थैंक यू। क्या क्या है तो प्राइस हो गया? ये खट्टे आलू, खट्टे आलू देश लगा हुआ था। अच्छा, ये खट्टे आलू तो हैदराबादी डिश है ना? ये मारवाड़ी मारवाड़ी भी और हैदराबादी। हैदराबादी खाने तो मतलब खट्टे ज़बरदस्त होते हैं, मतलब मुझे तो बहुत पसंद है। होम शेफ है ये। क्या है ब्राउनी के, ओ सॉरी डोनट के 150। 100 का, ये बेसन के लड्डू 60 के और ये मील केक है। बोलें पास्ता चिकन डम्पलिंग और चिकन पिज़्ज़ा ग्रेवी चिली ऑयल के साथ हमारे पास यूजुअली 4 होते हैं, बट अभी 2 अवेलेबल है, बाकी 2 सोल्ड आउट है। ये मैं खोल के देखूं? ये हमारे चिकन पिज़्ज़ा है, ये हमारे चिकन डम्पलिंग। ज़बरदस्त। थैंक यू। अच्छा आता है। We're giving peach iced tea and mint basil lemonade, and it's all homemade. क्या बनाया आपने?